भारत माता की जय। आजा बंटी, 15 अगस्त का प्रोग्राम शुरू हो गया। हाँ भाई चल, मैं भी आ रहा हूँ। वंदे मातरम। हट जा बंटी हट जा। मम्मी अच्छे से बाल सेट करना, आज स्कूल में नाच गाना होगा। ऐसे बाल सेट करना कि लड़कियां भी सेट हो जाए। अच्छा ज्यादा बिगड़े मत। यार गट्टू कैसे जाएंगे 15 अगस्त के प्रोग्राम में? देख कितना बारिश का पानी भर गया। अरे कुछ नहीं होगा, भारत माता की जय बोल और कूद जा। आइए विधायक जी आइए, बस प्रोग्राम शुरू होने वाला है। अरे नाश्ते पानी की व्यवस्था तो है ना? हाँ विधायक जी बिल्कुल। देखिए भाइयों और एक को छोड़ के मेरी सभी बहनों, बोलो भारत माता की जय।